कितने अनजान लोग मिल जाते हैं, उनमें से कुछ लोग भूल जाते हैं, कुछ याद रह जाते हैं। उनमें से कुछ लोग भूल जाते हैं, कुछ याद रह जाते हैं। हेलो दोस्तों, ये वूफर है और इसको हमने रिपेयर किया है। ये करीब 250 या 300 रुपये का आ जाता है।